ना तुम जानो ना हम, एक लव स्टोरी है, लेकिन हमने इस लव स्टोरी की खासियत क्या है जो उसकी स्टार कास्ट है, सैफ अली खान, ऋतिक रोशन और ऐशा देओल, इन तीनों के बीच में जो केमिस्ट्री है वो इसकी खासियत है। हम जब इस दुनिया में आते हैं तो भगवान हमें सब दिखाते हैं, लेकिन जिसे हमें एक दिन प्यार हो जाएगा, जो हमारा अपना बन जाए, उसे हमें खुद ढूंढना होता है। क्यों क्यों वो हमें नहीं दिखाते? और इन द फिल्म समवेयर आई होप यू विल डिस्कवर द आंसर एज द एक्टर्स डिस्कवर ईच अदर इन द फिल्म। इसमें फर्स्ट हाफ में मैं एक बोर्डिंग स्कूल में पढ़ती हूँ, इसलिए मैंने ऐसा ड्रेस पहना है। और फिर उसे वो बहुत ही एक डे ड्रीमर है, ड्रीम करती रहती है बहुत ही फैंटेसीज, और फिर उसे प्यार हो जाता है, लेकिन उसे एक ऐसे इंसान से प्यार हो जाता है जिसे उसने कभी देखा नहीं, कभी उससे बात भी नहीं किया उसने, लेकिन चिट्ठियों से उन्हें प्यार हो जाता है। और फिर एक्चुअली मेरा रोल एक इट्स लाइक अ ट्रांजिशन फ्रॉम अ गर्ल टू अ वुमन, हाउ अ गर्ल व्हेन शी इज ग्रोइंग अप शी फील, और बाद में जब लड़की जब बड़ी होती है तब शादी के रिस्पॉन्सिबिलिटीज और वो सब, इस किस्म का रोल है मेरा। कोई भी लव स्टोरी एक दूसरे लव स्टोरी से हटके इसलिए होती है क्योंकि उसमें जो मोमेंट्स होते हैं, जो प्यार होता है, हर किसी को अलग किस्म का प्यार होता है। ना तुम जानो ना हम, आई वोंट कॉल इट एज अ ट्राइंगल, इट्स अ रोड ऑफ डिस्कवरी, इट्स अ रोड ऑफ डिस्कवरी ऑफ लव फॉर थ्री पीपल। अक्सर ट्राइंगल में क्या हो जाता है कि एक साइलेंट लवर हो जाता है, एक आदमी बहुत बेहद किसी से प्यार करता है। इसमें ऐसा कुछ नहीं है, इट्स अ डिस्कवरी, इट्स अ डिस्कवरी ऑफ रोमांस। आई नो यू, आई एम सेइंग वेरी लिमिटेड वर्ड्स बिकॉज़ आई डोंट वांट टू टेल यू व्हाट द फिल्म इज अबाउट। ना तुम जानो ना हम। अभी मेरा उम्र कम है और लोग मुझे, जैसे मुझे पहले पिक्चर में इतना मैच्योर रोल में नहीं देख सके, इसलिए अभी मैं लाइक यंग गर्ल्स, लाइक कॉलेज गोइंग, बबली, हैप्पी रोल्स आई वांट टू डू बट राइट नाउ, बट आई वांट टू, बिकॉज मुझे एक्टिंग का बहुत ही शौक है, तो मैं आगे जाके हर किस्म का रोल करना चाहूंगी, लेकिन उम्र के हिसाब से आहिस्ता धीरे धीरे। ऋतिक, सैफ, ऐशा और मैं, हम जब भी ये पिक्चर शूट कर रहे थे तो हमें एक किस्म का जादू या मैजिक महसूस होता था। हम कोई भी शॉट लगाते थे, वी यूज्ड टू फील देयर इज समथिंग, सम ऑरा हियर, एंड वी होप दैट व्हेन यू विल सी द फिल्म समवेयर दैट मैजिक इज देयर।